हेलो फ्रेंड, दरअसल के एक नए एपिसोड में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। मैं मन में आज अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ। फ्लिपकार्ट की तरफ से आ रहा है मार्क के ब्रांडिंग के साथ 32 इंच का HD LED टीवी। जो बॉक्स के ऊपर को देखो तो बॉक्स का क्वालिटी मुझे थोड़ा इंप्रूवमेंट लगा। जब मुझे डिलीवरी हुआ तो उस वक्त भी मुझे बॉक्स का क्वालिटी थोड़ा उसमें इंप्रूवमेंट लगा। यहाँ पर लिखा हुआ है फ्लिपकार्ट इंडिया प्राइवेट लिमिटेड। यहाँ पर प्राइस लिखा हुआ है 16,499, लेकिन आपको आसानी से 11,000 रुपये में मिल जाएगा। नेट वेट यहाँ पर 4.7 kg। ये टीवी मुझे बहुत ही स्लिम लगा और बहुत ही अच्छा क्वालिटी है। आप प्राइस के हिसाब से बिल्कुल भी जस्टिफाई करता है ये टीवी। यहाँ पर 96 आवर का साउंड टेक्स्ट लिखा हुआ है। थोड़ा थोड़ा मॉडल की 1 ईयर वारंटी, HDMI केबल 2, USB केबल 2, VGA केबल भी एक आपको मिल जाता है। जब आप PC वगैरह कनेक्ट करना चाहते हैं तो यहाँ पर आसानी से कनेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको स्पीकर मिल जाता है, एक लेफ्ट साइड के ऊपर और राइट साइड बॉटम में आपको 2 स्पीकर मिल जाता है। यहाँ पर आपको स्क्रू दिया हुआ है, आप स्टैंड लगा सकते हैं। स्टैंड लगाकर आप टेबल में रखना चाहे तो रख सकते हैं, लेकिन मैं आपको रेकमेंड करूंगा आप दीवार पर उसको वॉल माउंट के जरिए लटका दें। यहाँ पर आपको मिलता है उसका प्लग कनेक्ट होने के लिए। यहाँ पर आपको HDMI का 2 केबल, यहाँ पर आपको 3.5 का जैक, VGA केबल, यहाँ पर आपको डिश एंटीना कनेक्ट करने के लिए आ रहा है। लेकिन यहाँ अभी तो सब सेटअप बॉक्स में हो गया है तो ये कुछ काम के नहीं है। अभी आपको 2 AB लगा सकते हैं। यहाँ पर आपको 2 USB केबल मिल रहा है और 3.5 mm जैक भी मिल रहा है और एक AB केबल मिल रहा है। अगर आप 3.5 mm जैक का AB केबल लगाना चाहें तो वो भी लगा सकते हैं, तो ये एक अच्छी बात है। अब यहाँ पर लेफ्ट साइड में आप थोड़ा बहुत बॉटम मिल जाएगा, तो आप रिमोट के बिना रिमोट के भी ये थोड़ा बहुत यूज कर सकते हैं। लेकिन रिमोट के मैं टीवी लगाकर तो आपको नहीं दिखा सकता क्योंकि मुझे कॉपीराइट इशू भी नहीं चाहिए मेरे चैनल पर। यहाँ पर आप देख सकते हैं, मुझे क्वालिटी बहुत ही अच्छा लगा। यहाँ पर एक LED लाइट है, शायद आपको दिखाई नहीं दे, लेकिन यहाँ पर LED लाइट है। रिमोट देख सकते हैं, रिमोट मुझे बहुत ही स्लिम लगा, जैसे मोबाइल स्लिम होता है। मेरे मोबाइल से भी मुझे ऊपर की तरफ ये रिमोट बहुत ही स्लिम लगा। रिमोट का क्वालिटी तो बहुत ही लाइट वेट है और रिमोट बहुत ही अच्छा क्वालिटी का है। यहाँ पर तो 11,000 रुपये में अगर आप टीवी लेना चाहते हैं तो ये मैं मानूंगा फ्लिपकार्ट के मार्क के ये टीवी सबसे बेस्ट होगा के लिए। यहाँ पर आपको बैटरी भी 2 इसके इंक्लूड मिल जाते हैं। यहाँ पर टीवी AB1, AB2, HDMI 1, HDMI 2, PC मीडिया 1, मीडिया 2 का ऑप्शन भी मिल जाता है, तो एक अच्छी बात है। यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ सॉफ्टवेयर के साथ यहाँ पर आपको म्यूजिक, फोटोज और मूवी तीनों देख सकते हैं। तो ये वीडियो को एंड करता हूँ। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और ये वीडियो को हो सके तो शेयर भी कर दीजिए।